मैं बोलता हूँ ट्रेन नहीं रुकेगी, कूद जाओ। अब क्या होगा पता नहीं। Oh my God! I'm sorry. हेलो, गाड़ी मार्केट स्टेशन में थाम नहीं, गाड़ी इतना पर थाम नहीं। एक काम करो, ट्रेन को लूप में डाइवर्ट करो। ट्रेन नहीं रुक रही है। अरे ट्रेन नहीं रुक रही है। नहीं रुक रही है। अंदर जाओ। छुके तो थम जाती मुझे लगता है ब्लास्ट हुआ है। रफ्तारें हैं, आगे बस मंजिल है, पीछे हवाएं हैं।